खाना चिकन तो बहुत बढ़िया है। ब्लैक एंड व्हाइट ये है, कुत्ता हिस्सी पे कुत्ता ही है। इसको क्या बोलते हैं? ये लॉबन बोल है। Yo ladies and gentlemen, I'm back। तो गाइस तो मैं फिर से आ चुका हूँ। वेट हॉर्लिक्स खा रहा हूँ गाइस। हॉर्लिक्स में अभी छोटे बच्चे हो ना, हॉर्लिक्स खा रहा हूँ। खाओ आप भी हॉर्लिक्स। क्या बात है। तो गाइस तो मैं फिर से आ चुका हूँ। तो आज का ब्लॉग बहुत खास होने वाला है आज के आपके लिए। तो बिना बातचीत करें, लेट्स डू इट बेबी। हाँ तो गाइस तो हम अभी पिकनिक में आ चुका है गाइस। देखो हम अभी पिकनिक खा रहा है। देखो कितना सारा लोग है। नहीं देखो गाइस कितना सारा लोग है। तो हम अभी एक पिकनिक है यहाँ पर खाने वाला है। देखो मैंने खा लिया है सब, खाना वाना कुछ नहीं आया। देखो अभी बोलते हैं हमारा, उसको बोलते हैं हमारा लैंग्वेज से, उसको बोलते हैं माई। तो वहाँ से कहते हैं साउथ कहते हैं इसको, हमारे लैंग्वेज से बोलता है माई। और तो लैंग्वेज साल, और बंगाली से बोलता है साल, इंग्लिश से बोलते हैं राइस, हिंदी से बोलता है परिमाणिका। Kakak jadi omas kau mari tunggu. देखो तो ले है हिंता कुछ भी ब्लॉग है ब्लॉग तो गाइस तो हम अभी खाने वाला है। दिस इज खाना उसको बोलते हैं ना। ये दिस इज आलू, ओके, बट दिस इज गोरा गोरा, दिस इज दाल, ओके, बट दिस इज सो टेस्टी। Okay. That okay bro, eat bro. Yeah. In that. No, this is larky. Something is eating this, right? Okay. This is the laddu is telling, but this is goes also. But this is aloo. This is no tasty, but I'm rasa is break. Okay. Udah pasti sama kita. Nana. Makanya vlog lo kalau kita. Vlog malas banget. Jab बेइज्जती है। देखो गाइस इसको क्या बोलते हैं? ये लॉबन बोल है, लॉबन। इसे चीरा बोले, चीरा। और इसके लिए कुछ समझ में नहीं है। चिकन खाने वाला चिकन, ये देखो चिकन है, चिकन। But this is not leg piece. This is not leg piece. Chicken. Only chicken. Only fish. Only aluk and chicken. This is the aloo paratha. This is chicken. अभी खाएगा चिकन, ये खाएगा अभी। दो शेरवे टुले दो लाशी मना कर रहे। तो गाइस में फंस हो गया खाने में, ये सब खा लिया। बहुत टेस्टी है। तो ये भी शेष खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, और ये ब्रो का थोड़ा सा है। तो कैसे है सकर बेकार व्हाइट छादा नहीं ब्लैक एंड व्हाइट ये है। देखो कुत्ता हिस्सी पे कुत्ता ही है भी। लविंदो भाई ये बेशरम आदमी। Iya mungkin ada yang kena seram. अब कर गाइस हम लोग खाना फिनिश हो गया। आप हाथ धोगा। हाँ ये सुनेगा ना। तो गाइस हम लोग अभी हाथ धोने के लिए जा रहा है। सेंटेक्स यहाँ पे हाथ धोता है। यहाँ पर काला है और पीला है और नीला है। यहाँ पर हाथ धोता है गाइस। तो आज का ब्लॉग शॉर्ट होने वाला है गाइस। खाना वाना खा लिया, बहुत टेस्टी है खाना। चिकन तो
बहुत बढ़िया है। अच्छा, तो अब हम हाथ धोएगा और हाथ धोने के बाद आप सबसे मिलता हूँ गाइस। हाँ तो यो गाइस, तो मैं फाइनली घर में पहुंच गया गाइस। तो आज का ब्लॉग थोड़ा सा शॉर्ट ही होने वाला है क्योंकि आज मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब है ना, इसलिए मैं ब्लॉग नहीं कर पाया गाइस ठीक से। तो फिर भी गाइस आपके लिए मैं कर रहा हूँ ब्लॉग। तो आज तो पिकनिक खाया हम सब, मेरा भैया, दीदी, अंकल, मम्मी पापा सब हैं। सब 100, 200, 500 रुपए दे के पिकनिक खाया गाइस। तो आई होप आप लोग एंजॉय किया होगा गाइस। तो सामने बहुत अच्छा अच्छा वीडियो मैं आप सबको दिखाऊंगा गाइस। तो मेरा हिंदी थोड़ा सा खराब है, RIP है, तो इसको इग्नोर करो गाइस। मैं भी धीरे धीरे सीख रहा हूँ हिंदी। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग आई होप एंजॉय किया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। बाय।